फ्रेंड, आज की वीडियो में हम बात करेंगे खांसी की बहुत ही बेहतर सिरप के बारे में। आपको अगर बलगम वाली खांसी है या सूखी खांसी है तो उसमें इस्तेमाल होने वाली सिरप के बारे में ज़्यादातर डॉक्टर इन्हीं सिरप का प्रिस्क्राइब करते हैं, आपको लिखते हैं। तो सबसे पहले आता है आपका, अगर खांसी में बलगम आ रहा है और ज़्यादा सांसें हो रही है तो उस समय आता है एस्थलीन। एस्थलीन बहुत ही अच्छी सिरप होती है और इसी साल्ट की बात की जाए तो इसके अंदर साल्बुटामॉल सल्फेट होता है, जो आपके सीने पे फेफड़ों पे बलगम जमा जाता है, जैसे सांसें होती है तो उसमें बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट होता है। अब बात करेंगे, अगर सूखी खांसी है, फंदे वाली जो खांसी होती है, धसके लगते हैं बार बार, तो उसमें इस्तेमाल होने वाली बहुत ही बेहतर सिरप है कोर्डिसेल। कोर्डिसेल की बात की जाए तो इसमें डिहाइड्रोक्लोराइड होता है और इन्फेक्शन वाली खांसी या गले में सूजन वाली खांसी में बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट होता है। आपने बहुत सारी सिरप इस्तेमाल की हैं तो एक बार इसका भी इस्तेमाल करें। और अगर डोज की बात की जाए तो ये 10-10 ml सुबह शाम यानी कि बीडी पेशेंट को दी जाती है। आगे हम बात करेंगे, खांसी की मोस्ट पॉपुलर सिरप है कोकोरेक्स। कोकोरेक्स जैसे कोरेक्स होती थी उसी की जेनिक है और इसका जो साल्ट है डिहाइड्रोक्लोराइड मिलेट कैफ़ीन इसके अंदर पाया जाता है, जिससे थोड़ा सुस्ती पेशेंट को होती है। लेकिन अगर धसके वाली खांसी है, आराम नहीं मिल पा रहा है, बार बार सोते से भी उठ के बैठ जाते हैं, तो आप इसका सुबह शाम 10-10 ml इस्तेमाल कराएं और इसका इस्तेमाल कराने से आपका जो पेशेंट है उसको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। आगे आता है टूरेसेक्स की बात की जाए तो ये एबोट कंपनी की होती है सिरप, और इसकी अगर साल्ट की बात की जाए तो इसमें क्लोरोफ्लोरामीन, मैलेट और कोडीन पाया जाता है। तो कोडीन जब क्लोरोफ्लोरामीन मैलेट के साथ हो तो इन्फेक्शन वाली धसके वाली खांसी में बहुत ही अच्छा रिजल्ट होता है। आगे हम बात करेंगे कोर्डिस्टार TX। कोर्डिस्टार TX में जो साल्ट होता है वो डिहाइड्रोक्लोराइड क्लोरोफ्लोरामीन होता है, जो सूखी खांसी बलगम वाली खांसी में बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट होता है। अब आता है आपका खांसी में बहुत ही बढ़िया सिरप डिहाइड्रोक्लोरामीन मिलेट कॉफीन के साथ में होता है और प्लानॉर्म इसका नाम है कंपनी का। एक दवाई के दो नाम होते हैं, एक रासायनिक और एक ब्रांड नेम। ब्रांड नेम कंपनी रखती है और रासायनिक जो उसके अंदर साल्ट पड़े हुए होते हैं जिससे द्वारा प्रोडक्ट तैयार हो रहा है उसको रासायनिक नाम होता है। तो आप एक बार इसका इस्तेमाल करें। इसका इस्तेमाल करने से आपके गले में कोई प्रॉब्लम है या खांसी का धसका लग रहा है तो उसमें बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट होता है। और खांसी जो पहले कोरस की सिरप आ रही थी, लोग कहते थे बहुत अच्छा रिजल्ट है, उन सब पर बैंड लग चुका है, वो नहीं मिल रही है मार्केट में। लेकिन जो सिरप हम आपको बता रहे हैं इनका भी बहुत अच्छा रिजल्ट है और आप एक बार इसका इस्तेमाल करें। ये बात करेंगे हम एल्कोफ DX सिरप की। एल्कोफ DX सिरप की बात की जाए तो इसमें डिहाइड्रोक्लोराइड होता है, मिलेट भी होता है और ये इन्फेक्शन या धसके वाली खांसी में बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट होता है। आपने तरह तरह की इस्तेमाल की हैं सिरप और रिज़ल्ट नहीं मिल पा रहा है तो एक बार आप इसका भी इस्तेमाल करें। और अगर डोज की बात की जाए तो वयस्क मनुष्य हैं, यानी कि बड़े होते हैं 18 साल की, वो 10-10 ml सुबह शाम BD इस्तेमाल करा सकते हैं इसका। और आगे हम बात करेंगे कफरेल D की बात की जाए तो ये ब्रांड है और हर मेडिकल स्टोर पर आपको मिल जाएगी। और अगर इसकी साल्ट की बात की जाए तो इसके अंदर एम्ब्रोडिल हाइड्रोक्लोराइड भी बढ़ा हुआ है, यानी कि 4-5 साल्ट होते हैं इसके, जिसमें डिहाइड्रोक्लोराइड मिलेट डेक्सामेथासोन ये साल्ट होते हैं इसके। बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है। आपने खांसी में अगर बहुत सारी सिरप इस्तेमाल की हैं धसके वाली में तो एक बार इसका इस्तेमाल करें। आगे हम बात करेंगे एस्थाकाइन DX। एस्थाकाइन DX सिरप की बात की जाए तो ये एक ब्रांड है और बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट होता है। बच्चे की जगह पर इसका नाम होता है रटा हुआ। और अगर इसकी यूज़ की बात की जाए तो इसका इस्तेमाल आपको बलगम वाली खांसी है या सूखी खांसी है उसमें इस्तेमाल कराया जाता है। वयस्क मनुष्य 10-10 ml सुबह शाम यानी कि BD इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे हम बात करेंगे हरी वाली सीसी के नाम से बिकने वाली सिरप, जिसका नाम है DX 150, यानी कि DX 15 के नाम से आपको मेडिकल स्टोर में मिल जाएगी। इसके अगर साल्ट की बात की जाए तो इसमें डेक्स्ट्रोफेनार्मिन क्लोरोफ्लोरामीन मिलेट होता है, जो फंदे वाली या धसके वाली खांसी होती है उसमें बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट होता है। आगे हम बात करेंगे रेक्सकोल DX सिरप की। रेक्सकोल DX सिरप भी खांसी में इस्तेमाल कराई जाती है
डेक्स्ट्रोमेथर्फिन हाइड्रोक्लोराइड क्लोरोफेनामिड मिलेट इसका साल्ट होता है, जो एंटी एलर्जिक खांसी हो या एंटी इन्फेक्शन हो या टूसिप वाला इन्फेक्शन हो, यानी कि गले में आपका इन्फेक्शन वाली खांसी है या धसके वाली फंदे वाली, उसमें बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट होता है। तो आपने अगर फंदे में बहुत सारी सिरप इस्तेमाल किए हैं तो एक बार इसका भी इस्तेमाल करें। बाकी अपनी डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही कोई भी दवाई ख़रीदें। आगे हम बात करेंगे चेरीगार्ड सिरप की। अगर इसकी बात की जाए तो इसमें डेक्स्ट्रोमेथर्फिन फेनार्मिन क्लोरोफेनामिड मिलेट होता है, और गले में अगर आपके दर्द हो रहा है खांसते खांसते या सांस सी फूलने लगती है तो उस समय इसका इस्तेमाल कराएं। बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट होता है। और आगे भी आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए कमेंट करके अपना जवाब ज़रूर दें। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपका दोस्त डॉक्टर मोहम्मद आदिल, मिलते हैं अगली नई वीडियो में।